आज हम अपने बर्ड्स के लिए लूसन लेके आए हैं क्योंकि इन्हें लूसन बहुत पसंद है। हम आपको दिखाएंगे कि बर्ड्स लूसन कैसे एंजॉय करते हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आपने हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना है और आपने हमारे चैनल को लाइक करना है, शेयर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़, खुश रहें।